अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो लेकर आ गए हैं वीडियो में बात करने वाले बाइक पर आप देख रहे हैं, ये होंडा वालों की गोल्डविंग बाइक है। 6 सिलेंडर बाइक है ये। तो इसमें जो है एक प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम ये है कि ये जो बाइक है आप देख सकते हैं राइट साइड से जो है ये गिर गई थी। तो गिरने के बाद में जो है यहाँ से इधर की साइड से आवाज़ आ रही है। और ये 2019 मॉडल बाइक है ये, और ये जो है फुल ऑटोमेटिक है। चले मैं इसको स्टार्ट करता हूँ, उसके बाद में जो है आपको इसकी आवाज़ सुनवाता हूँ। ये देखिए आवाज़। बाकी बाइक देखा आप, माशाल्लाह बाइक जो है बिल्कुल न्यू बाइक है। यहाँ पर जो है आप देखें, इसमें रिवर्स का भी सिस्टम दिया है, इसमें जो है बैक गियर भी है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है क्लच का सिस्टम इसमें दिया नहीं गया है। यहाँ पर जो है ये न्यूट्रल और डिस्चार्ज का सिस्टम है ये। तो आपने जैसा कि देखा इसकी जो आवाज़ है वो किस तरह से आवाज़ आ रही है। तो चले इसका जो है मैं यहाँ से जो है इसको खोलता हूँ, इसका कवर, क्योंकि इसमें जो ये 6 सिलेंडर है, तो 3 सिलेंडर इधर है और 3 सिलेंडर उधर साइड में। तो ये यहाँ पर जो है इसका टैबिट कवर है। तो इसको चलो मैं खोलता हूँ, उसके बाद में जो है देखता हूँ इसके अंदर क्या मुश्किल परेशानी। तो आप देख सकते हैं मैंने जो है इसका टैबिट कवर खोल लिया है। ये जो है इसका टैबिट कवर है। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो पीसीबी वाल की जो ये लाइन है ये जा रही है। तो ये जो है आप देख सकते हैं ये टूट चुकी है इसकी यहाँ से। तो ये इसी की जो है आवाज़ है। तो चले मैं इसको स्टार्ट करके इसको लगाता हूँ, उसके बाद में इसकी आवाज़ सुनते हैं। देखो तो ये इसी की आवाज़ है। तो ये जो है सिर्फ आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये 6 बोल्ट पर जो है ये रुका हुआ है। ये यहाँ से पूरा जो है ये कैप जो है डल जाएगा। तो मैन जो है इसी की प्रॉब्लम थी।